हेलो दोस्तों, कैसे हैं। साइको टेस्ट और टाइपिंग स्किल टेस्ट की लिस्ट आने के बाद बहुत सारे कैंडिडेट्स इन दो सवालों के बारे में ज़रूर जानना चाहते होंगे। पहला तो ये कि लिस्ट में प्रेफरेंस के अनुसार उनका रोल नंबर है या नहीं है, तो उससे क्या समझें। और दूसरा ये कि उनके बोर्ड में 2 या 3 रीजन हैं। जैसे कि अगर मैं इलाहाबाद बोर्ड की बात करूं तो एनसीआर और एनआर, पर दोनों रीजन की एएसएम की कट ऑफ क्लियर करने के बाद भी उनका रोल नंबर एक ही रीजन में दिया गया है। तो ऐसा क्यों है, इस वीडियो में हम जानेंगे। हमारा पहला सवाल यह है कि लिस्ट में अगर रोल नंबर है या नहीं है तो क्या समझे। सबसे पहले तो मैं एक बात क्लियर कर देता हूँ कि आरआरबी ने नोटिस में यह साफ साफ लिखा है कि प्रेफरेंस और मेरिट के अनुसार जिस भी कैंडिडेट ने सीए, टीए, गुड्स गार्ड और ईसीआरसी की पोस्ट के लिए क्वालिफाई किया है उनका नाम लिस्ट में नहीं भी हो सकता है। यहाँ पे एक बात आप लोग ध्यान देंगे कि नहीं भी हो सकता है, इसका मतलब क्या है। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपके बोर्ड में टीए की 100 पोस्ट हैं और टोटल 200 कैंडिडेट्स ने टीए के लिए क्वालिफाई किया है। यहाँ पर इन सारे कैंडिडेट्स ने टीए फर्स्ट प्रेफरेंस पर रखा है। अब अगर आरआरबी 200 कैंडिडेट्स को मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुला लेती है, जो कि साइको और टाइपिंग स्किल टेस्ट के बाद ही होगा, और मेडिकल टेस्ट में ये सारे कैंडिडेट्स पास हो जाते हैं, तो मार्क्स के अनुसार 100 कैंडिडेट्स की मेरिट बना दी जाएगी, क्योंकि टीए की पोस्ट तो 100 ही है। अब बाकी बचे 100 कैंडिडेट्स का क्या। इसलिए दोस्तों, इन 100 कैंडिडेट्स का रोल नंबर जिनके मार्क्स टॉप 100 कैंडिडेट से कम है साइको या टाइपिंग टेस्ट के लिस्ट में होगा। हालांकि इन कैंडिडेट्स ने टीए के लिए क्वालिफाई कर लिया है, पर आरआरबी को पता नहीं है कि कितने कैंडिडेट्स मेडिकल टेस्ट में पास करेंगे, इसलिए इनका साइको या टाइपिंग टेस्ट ले लिया जाएगा। और जब सेलेक्ट हुए 100 कैंडिडेट्स का मेडिकल टेस्ट होगा तो उनमें से अगर कुछ कैंडिडेट्स मेडिकल टेस्ट पास नहीं कर पाते हैं तो बाकी बचे 100 कैंडिडेट्स जिन्होंने साइको या टाइपिंग टेस्ट दिया है उनके मार्क्स के अनुसार टीए की पोस्ट के लिए सेलेक्ट कर लिया जाएगा। नहीं तो उन्हें एसएम की पोस्ट मिल जाएगी अगर वो साइको टेस्ट क्लियर कर लेते हैं और मेरिट में भी आ जाते हैं। अब प्रेफरेंस के एग्जांपल से बताता हूँ। तो फर्स्ट एग्जांपल के अनुसार आपने उन पोस्ट को पहले रखा है जिसमें अब सिर्फ मेडिकल टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। तो ऐसे में अगर आपका नाम साइको और टाइपिंग टेस्ट के लिस्ट में नहीं है तो पहली बात तो ये हो सकती है कि आपके मार्क्स अच्छे हैं और आपको सीए, टीए, गुड्स कार्ड या ईसीआरसी पोस्ट के लिए सेलेक्ट कर लिया गया है। नहीं तो आपके मार्क्स कम हैं और आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है। और अगर आपका रोल नंबर लिस्ट में है तो ऐसा नहीं है कि आपको अब एएसएम या क्लर्क पोस्ट ही मिलेगी। हो सकता है कि आपको गुड्स कार्ड भी मिल जाए, जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया। दूसरे एग्जाम्पल के अनुसार आपने उन पोस्ट को फर्स्ट प्रेफरेंस पे रखा है जिनके लिए अभी साइको और टाइपिंग टेस्ट होना है। तो ऐसे में अगर आपका रोल नंबर लिस्ट में है और आप साइको या टाइपिंग टेस्ट में पास हो जाते हैं और मेरिट में भी आपका नाम आ जाता है तो आपको एएसएम या क्लर्क पोस्ट के लिए चुन लिया जाएगा। और अगर आप साइको या टाइपिंग स्किल टेस्ट क्लियर नहीं कर पाते हैं फिर भी आपका चांस बना रहेगा निचले क्रम के पदों के लिए। अब हमारा दूसरा सवाल, एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपका इलाहाबाद बोर्ड है जिसमें वैकेंसीज को 2 रीजन में डिवाइड किया गया है, एनसीआर और एनआर। अब हुआ यह है कि इन दोनों रीजन की एसएम की कट ऑफ क्लियर करने के बाद भी आपका रोल नंबर एक ही रीजन में दिया हुआ है। तो दोस्तों, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपने प्रेफरेंस में जो रीजन पहले रखा होगा उसी के लिए आपको सेलेक्ट किया गया है। साइको टेस्ट और स्किल टेस्ट के बाद जब रिजल्ट निकलेगा तो फिर से दोनों रीजन का कट ऑफ अलग अलग होगा। अब अगर आप पहले रीजन का कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाए पर दूसरे रीजन का कट ऑफ आपने क्लियर कर लिया है तो प्रेफरेंस के अनुसार आपको दूसरे रीजन में एसएम की पोस्ट के लिए सेलेक्ट कर लिया जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आई होप इस वीडियो को देखने से आपके डाउट्स कुछ हद तक क्लियर हुए होंगे। और अंत में इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए और आप उस वीडियो को आसानी से देख पाएँ। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में।
तब तक के लिए